सो हाय एवरीवन, वेलकम टू नर्सिंग स्टार एजुकेशन। आज बात करते हैं वेंटिलेशन मोड के बारे में, जिसमें 2 टाइप होते हैं। पहला इन्वेसिव वेंटिलेशन और दूसरा नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन। वेंटिलेटर का काम होता है पेशेंट को आर्टिफिशियल ब्रीदिंग सपोर्ट देना जब पेशेंट खुद से प्रॉपर सांस नहीं ले पाता। पहला इन्वेसिव वेंटिलेशन, इसमें पेशेंट के एयरवे में एंडोट्रेचियल ट्यूब, ईटी ट्यूब या ट्रेकियोस्टोमी ट्यूब लगाई जाती है और वेंटिलेटर डायरेक्टली लंग्स को ब्रीदिंग सपोर्ट देता है। इसके कॉमन मोड्स होते हैं असिस्ट कंट्रोल, एसी मोड, वेंटिलेटर हर ब्रेथ को फुल सपोर्ट देता है। SIMV, सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन, कुछ ब्रेथ्स वेंटिलेटर देता है और कुछ पेशेंट खुद लेता है। प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन, PSV, पेशेंट खुद ब्रेथ लेता है और वेंटिलेटर उसको प्रेशर से सपोर्ट करता है। नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन, NIV, इसमें इंट्यूबेशन नहीं होती। वेंटिलेशन फेस मास्क या नेजल मास्क से दिया जाता है। इसके मेन मोड्स है CPAP, कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, एयरवे में कंटिन्यूअस प्रेशर मेंटेन करता है ताकि एल्वियोली कोलैप्स ना हो। BiPAP, बाइलेवल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, इसमें 2 प्रेशर लेवल्स होते हैं, IPAP इनहेलेशन के लिए और APAP एक्सहेलेशन के लिए। सो सिंपल वर्ड्स में कहे तो इन्वेसिव वेंटिलेशन ट्यूब के थ्रू होता है और नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन मास्क के थ्रू। ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।